Hello everyone, in this video, we show you how to fix Onida TV key lock with service menu and without remote control and perform factory reset. When a TV is locked, it makes matters worse. Locks are placed on televisions for privacy or TV panel keys. Lock volume and channel buttons. Onida TV key lock fix with service menu. First code is menu 1147. Second code is input 2580. Third code is menu 8896. Fourth code is 2008. Fifth code is 1195. Sixth code is 11497. Seventh code is source 2580. Eighth code is 1950. इन कोड्स के ज़रिए आप सर्विस मेन्यू तक रसाई हासिल कर सकेंगे। इस तरह से स्क्रीन पे आपको सर्विस मेन्यू शो होगा। शिपिंग INT या फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन हाईलाइट करें और रिमोट कंट्रोल से राइट एरो या लेफ़्ट एरो का बटन प्रेस करें या इंटर का बटन, तो आपका टीवी फैक्ट्री रीसेट हो जाएगा। इस तरह से तमाम डेटा वॉश हो जाएगा और आपका टीवी अनलॉक हो जाएगा। अगर फिर भी अनलॉक नहीं होता तो बगैर रिमोट कंट्रोल के अनलॉक करने के 3 तरीक़ेकार ये हैं। सबसे जो पहला तरीक़ाकार है, टीवी को ऑन करें, उसके बाद इनपुट और मेन्यू का बटन प्रेस करें। दूसरा तरीक़ाकार, टीवी ऑन करें, सोर्स और पावर का बटन प्रेस करके रखें 10 सेकंड। और जो तीसरा तरीक़ाकार है, कोई भी 2 बटन अल्टरनेट प्रेस करें तो आपका टीवी रीसेट हो जाए।